हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो सुबह के बज रहे हैं 5, मस्त नहा धो के रेडी हो गए हैं बिकॉज आज हम जा रहे हैं दिल्ली हमारी न्यू थार की डिलीवरी के लिए। यही नहीं, अभी और सुनिए। चलो भाई, घर से निकल गए, अब यहाँ से लगेंगे 4-5 घंटे। गाइस फाइनली हमारे सामने है हमारी न्यू थार। 3, 2, 1 गो। ओ भाई मजा आया। रोड भी खतरनाक लग रहा है भाई, ये देखो पूरा उठा हुआ, पूरा चेंज कर दिया नहीं? पूरा ही चेंज कर दिया भाई। यही नहीं, अभी और सुनिए। निकल रही है वर्कशॉप से बाहर। कैसा लग रहा है चलाने में? कैसा लग रहा है? चलाने में नॉर्मल लग रहा है, पहले की तरह। एक बार भी नहीं चलाई अभी तक और मेरे को इतनी एक्साइटमेंट हो रही है चलाने की, बट कंट्रोल कर रहा हूँ मैं। भाई इस बर्गर को देख के भूख लग रही है यार। रियल मैंगो है, बट ये मैंगो नहीं है, ये आइसक्रीम है। मिलती है में। ये देखो गाइस, ये लिटरली आइसक्रीम है, देखो। नेक्स्ट ब्लॉग में थैंक यू फॉर वॉचिंग।